दोस्तों अगर आप सीआरपीएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल के एस्पिरेंट हैं तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा आप अभी से टाइपिंग टेस्ट की प्रैक्टिस स्टार्ट कर दें, क्योंकि इसका टाइपिंग टेस्ट साइड में पैराग्राफ रखकर होता है, तो जिसमें बैक स्पेस भी डिसेबल रहता है, यानी कि बैक स्पेस काम नहीं करता है। और टाइपिंग कैसे सीखें और टाइपिंग स्पीड कैसे बढ़ाएं, इसके लिए मैंने डिस्क्रिप्शन में एक वीडियो की लिंक दे रखी है, आप देख सकते हैं कि हम कैसे अपनी टाइपिंग स्पीड बढ़ाएं। दोस्तों सीआरपीएफ टाइपिंग टेस्ट के 8 दिन पहले मैं एक वीडियो शेयर करूंगा जिसमें मैं बताऊंगा कि हम सीआरपीएफ टाइपिंग टेस्ट के समय कम से कम गलतियां कैसे करें। इसके लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें जिससे आपको वीडियो मिल सके। धन्यवाद दोस्तों।